नमस्कार दोस्तों, जिया डिफेंस में आपका स्वागत है। दोस्तों, इंडिको ने विशाल विमान सौदे में 500 एयरबस A320 विमान का ऑर्डर दिया है। जी हां दोस्तों, एक अधिकारिक ने सोमवार को कहा है कि भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिको ने बोर्ड ने 500 एयरबस A320 परिवार के विमानों के लिए एक ऑर्डर को मंजूरी दे दी है, जो इसे अपने इतिहास का सबसे बड़ा ऑर्डर बनाता है। खरीद समझौते पर 19 जून को पेरिस एयर शो 2023 में इंडिको के बोर्ड के अध्यक्ष वी सुमंत्रन, इंडिको के CEO पीटर्स एल्बर्स, एयरबस गिलाउम फाउरी के CEO और एयरबस के मुख्य कॉमर्शियल अधिकारी और अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख की उपस्थिति में हस्ताक्षर किए गए थे। दोस्तों, एयरलाइन की ओर से एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि इस ऑर्डर के लिए इंजन का चयन उचित समय पर किया जाएगा और इसलिए A320 और A321 विमानों का सटीक मिश्रण होगा। यह इंडिको को 2030 और 2035 के बीच डिलीवरी की एक और स्थिर धारा प्रदान करेगा। 500 विमानों का यह ऑर्डर न केवल इंडिको का सबसे बड़ा ऑर्डर है, बल्कि एयरबस के साथ किसी भी एयरलाइन द्वारा खरीदा गया अब तक का सबसे बड़ा एकल विमान है। इंडिको 300 से अधिक विमानों का संचालन करती है और उसके पास कुल 480 विमानों के पिछले ऑर्डर हैं, जो आज और इस दशक के अंत के बीच वितरित किए जाने हैं। एयरलाइन ने कहा है 2030 और 2035 के लिए 500 विमानों के इस अतिरिक्त फर्म ऑर्डर के साथ इंडिको की ऑर्डर बुक में लगभग 1000 विमान हैं, जो अगले दशक में अच्छी तरह से वितरित किए जाने बाकी हैं। दोस्तों, इंडिको की इस ऑर्डर बुक में A320 नियो, A321 नियो और A321 XLR एयरक्राफ्ट शामिल हैं। प्रस्तावों के मूल्यांकन को साझा किया गया और इंडिको के बोर्ड के साथ चर्चा की गई और फलस्वरूप इसका समर्थन किया गया। दोस्तों, आधिकारिक बयान के अनुसार नया आदेश इंडिको और एयरबस के बीच रणनीतिक संबंधों को अभूतपूर्व गहराई और चौड़ाई तक ले जाएगा। इस नए आदेश के साथ 2006 में अपनी स्थापना के बाद से इंडिको ने एयरबस के साथ कुल 1330 विमानों का भारी ऑर्डर दिया है। यह बयान में कहा गया है कि ईंधन कुशल A320 नियो फैमिली एयरक्राफ्ट इंडिको को परिचालन लागत कम करने और विश्वसनीयता के उच्च मानकों के साथ ईंधन दक्षता प्रदान करने पर अपना मजबूत ध्यान बनाए रखने की अनुमति देगा। वित्त वर्ष 2016 और वित्त वर्ष 2023 के बीच 21% की पहले से महसूस की गई CO2 कटौती का निर्माण करते हुए युवा और ईंधन कुशल बेड़े इंडिको को अपनी स्थिरता महत्वाकांक्षाओं को साकार करने में मदद करेंगे। इस साल इंडिको को बोर्ड पर 100 मिलियन ग्राहकों का स्वागत करने की उम्मीद है और इस तरह समूचे देश को पंख लग जाएंगे। भारतीय अर्थव्यवस्था के आज दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इस दशक के अंत से पहले तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था होने की उम्मीद है। दोस्तों, विशेष रूप से एविएशन के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने यह सुनिश्चित करने के लिए अपने मिशन को बताया है कि 2030 तक भारत का अत्याधुनिक बुनियादी ढांचे का निर्माण करके और भारत को एक एविएशन केंद्र के रूप में विकसित करने का विमान नेतृत्व के विश्व स्तर पर अपने आप में आ जाएगा। एयरलाइन ने कहा। इंडिको के CEO पीटर एल्बर्स ने कहा, 500 एयरबस A320 फैमिली एयरक्राफ्ट के लिए इंडिको ने ऐतिहासिक ऑर्डर के महत्व को बढ़ा चढ़ाकर बताना मुश्किल है। अगले दशक में लगभग 1000 विमानों की ऑर्डर बुक अब इंडिको को भारत में आर्थिक विकास, सामाजिक सामंजस्य और गतिशीलता को बढ़ावा देने के अपने मिशन को पूरा करने में सक्षम बनाती है। दोस्तों, इंडिको में हमें भारत में और भारत के साथ कनेक्टिव के लिए भारत की पसंदीदा एयरलाइन होने पर गर्व है और ऐसा करके दुनिया की अग्रणी एयरलाइनों में से एक होने के नाते ये ऑर्डर भारत के विकास में A320 परिवार और एयरबस के साथ हमारी रणनीतिक साझेदारी में इंडिको के विश्वास की दृढ़ता से पुष्टि करता है। दोस्तों, ये दुनिया का सबसे विशालकाय ऑर्डर है। इससे पहले न इसके बाद में इतना बड़ा ऑर्डर किसी कंट्री ने दिया है। दोस्तों, अमेरिका ने भी इतने सारे एयरक्राफ्ट खरीदने की हिम्मत नहीं कर पाई है, क्योंकि दोस्तों इतने सारे एयरक्राफ्ट खरीदने के लिए एक बार में पैसा लगता है और इतने सारे संपत्ति एक साथ में कोई भी नहीं लगा सकता है। कोई भी बिजनेसमैन इतनी संपत्ति एक साथ में नहीं लगा सकता है। ये तो इंडिको और टाटा एयरलाइंस ने ये कमाल करके दिखाया है, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था को अब पंख लग चुके हैं और दोस्तों टाटा एयरलाइंस और इंडिको को भारत में कुछ फायदा दिख रहा है। इसलिए दोस्तों ये इतने बजट के एयरक्राफ्ट पहले से ही उठा रहे हैं। उनको पता है भारत एविएशन के क्षेत्र में केंद्र में बनने वाला है और दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ भारत में आकर एयरक्राफ्ट का निर्माण करेगी। इन एयरलाइन को यह पता चल चुका है और यह भी पता चल चुका है कि भारत के मीडियम क्लास के परिवार अब एयरलाइन में सफ़र करना चाहते हैं। दोस्तों, वो एरोप्लेन में सफ़र करते हैं, अब देश विदेश की यात्रा करते हैं। अब मिडिल क्लास परिवार का सपना नहीं रहा है एरोप्लेन में चलना, अब उनका सपना पूरा होता जा रहा है, क्योंकि जैसे जैसे भारत आगे बढ़ेगा तो दोस्तों भारत की जनता भी आगे बढ़ेगी। ये आप मानो या ना मानो, प्रधानमंत्री मोदी जी का कारनामा है और इसके लिए उन्होंने बहुत ही बड़ी मेहनत की है। दोस्तों, इससे पहले यह कहा जा रहा था कि टाटा एयरलाइंस ने 500 एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया है और इस ऑर्डर को इतिहास का सबसे बड़ा ऑर्डर कहा जा रहा था। उसमें से 30 एयरक्राफ्ट दोस्तों वो पट्टे पर
पेपर लेंगे। फिक्स ऑर्डर उन्होंने 470 विमानों का दिया है। इसमें से कहा जा रहा है कि 250 विमान केवल एयरबस को ऑर्डर दिए हैं और लगभग उतने ही विमान बोइंग को ऑर्डर दिया है। और अमेरिका और फ्रांस के राष्ट्रपति और जो इंजन लगेंगे उसमें एयरलाइंस में टाटा एयरलाइंस एयरबस में तो फिक्स हो गया है कि रोल्स रॉयस के इंजन लगेंगे। इसलिए दोस्तों इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ने भी कहा है कि भारत की वजह से इंग्लैंड में रोजगार जनरेट होंगे, लोगों को नौकरियां मिलेगी। और फ्रांस के राष्ट्रपति ने भी धन्यवाद दिया है भारत के प्रधानमंत्री को कि भारत की वजह से फ्रांस में 2 से 3 लाख नौकरियां उत्पन्न होगी। और दोस्तों अमेरिका के राष्ट्रपति ने भी ये बयान दिया है कि भारत के प्रधानमंत्री या पूरे भारतवासियों की वजह से, भारतीय कंपनियों की वजह से अमेरिका में लगभग 3 से 4 लाख जॉब उत्पन्न होगी, नौकरियां पैदा होगी और अमेरिकी लोगों को नौकरियां मिलेगी। दोस्तों ये विकसित देश गरीब देशों में नौकरियां देते हैं, पर दोस्तों ये भारत पूरी दुनिया के शक्तिशाली देश अमेरिका, पूरी दुनिया में पावरफुल शक्ति फ्रांस भी कहा जाता है और जर्मनी को भी कहा जाता है। इन देशों में भारत की वजह से नौकरियां उत्पन्न हो रही है, ये हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है दोस्तों। और इसके बाद जो इंडिगो ने ऑर्डर दिया है 500 एयरक्राफ्ट का, इससे पहले दोस्तों इंडिगो एयरबस से 200 एयरक्राफ्ट खरीद चुका है, वो भी A320, और लगभग उनके पास 480 विमान टोटल हो चुके हैं। और इसके बाद उन्होंने 2030 और 2035 के बीच में उनको डिलीवरी मिलने लगेगी A320 नियो विमान की। लगभग दोस्तों एक साथ अब की बार इस कंपनी ने 250 बोइंग को और 250 एयरबस को नहीं दिए हैं दोस्तों। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि 500 एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया जाएगा अगर एयरबस को, तो दोस्तों उसमें छूट भी ज़्यादा मिलेगी। और ये भी कहा जा रहा है कि इनमें जो इंजन चूज़ किए जाएंगे वो भी इंडिगो चयन करेगी। क्या इसमें रोल्स रॉयस का इंजन लगेगा इंग्लैंड की कंपनी के, या मतलब एयरबस के साफरान के किसी के इंजन लगेंगे, या ब्रेट एंड विटनी अमेरिकन कंपनी के इंजन लगेंगे। जो भारत चयन करेगी उससे अमेरिका में फिर से जॉब डेवलप होगी। और फ्रांस और जर्मनी में दोस्तों ये एयरबस है जो अकेले फ्रांस की नहीं है, ये यूरोपियन देश की जुड़वा कंपनी है। इसमें दोस्तों फ्रांस, जर्मनी और इंग्लैंड, ये बहुत से देश आ जाते हैं। इन सभी देशों को मिलाकर ये कंपनी बनी हुई है। तो दोस्तों इससे जर्मनी को भी फायदा होगा। जो जर्मनी भारत से कभी भी पनडुब्बियां देने से मना कर दिया था, वो भारत को अब भारत का सबसे बड़ा ऑर्डर लिया है P-75 प्रोजेक्ट के लिए। और दोस्तों जो ये विकसित देश डर रहे थे भारत से और चाइना से डर रहे थे भारत से संबंध बढ़ाने, भारत के साथ टेक्नोलॉजी शेयर करने में इनका डर था, वो ख़त्म होने वाला है क्योंकि भारत ने इनकी जेब में मोटा चेक रख दिया है। दोस्तों पाकिस्तान सोचता है कि भारत बड़ा मार्केट है, इसकी वजह से भारत को पूछते हैं। दोस्तों पैसा भगवान नहीं है, पर भगवान से कम भी नहीं है। पूरी दुनिया में भारत जहाँ जाता है उससे पहले लोगों की जेब में चेक आ जाते हैं। तो भारत को सलाम ठोकेंगे नहीं तो क्या करेंगे। भारत की वजह से इन विकसित राष्ट्रों में नौकरियाँ उत्पन्न हो रही है, ये इनके लिए बहुत बड़ी बात है। और दोस्तों अभी तो 1000 विमान का और ऑर्डर मिलने वाला है, तो एयरबस इनको सुनकर ही चक्कर आ रही है। वो कह रहे हैं कि इन ऑर्डर को हम बड़ा चढ़ाकर क्या बताएं, ये ऑर्डर ही इतने बड़ा चढ़ाकर पहले से हैं कि हम इनको बड़ा चढ़ाकर नहीं, हम इनको कम करके बता रहे हैं। दोस्तों पश्चिमी देशों की कंपनियों को सपना सा लग रहा है। बोइंग ने तो मना कर दिया है कि इतने विमान हम ये नहीं कर सकते, छूट नहीं दे सकते। तो अमेरिका की जो टशन है उसकी वजह से भारत उसको ऑर्डर नहीं देता, ये सारे ऑर्डर फ्रांस को दे दिए। और भारत अब दोस्तों जो एयरक्राफ्ट खरीदेगा 114 मल्टीरोल विमान खरीदने हैं भारत के वायुसेना के लिए, उसके लिए भी जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए भारत बात करेगा। जिसको भी ऑर्डर देगा एयरक्राफ्ट के लिए, वो एयरक्राफ्ट सारे भारत में बनेंगे। और दोस्तों अगर इंडिगो चाहती है कि एयरबस ये सारे विमान भारत में बनाए, तो दोस्तों इनको भारत में बनाने पड़ेंगे। जो इंडिगो चाहेगी वो नाच नचवा सकती है इनको। तो इंडिगो भारत प्रधानमंत्री जी बात करेंगे कि आप ऐसा करें कि इस ऑर्डर को आत्मनिर्भर अभियान को बढ़ावा देने के लिए भी दे सकते हैं। क्योंकि दोस्तों ये A320 नियो एयरक्राफ्ट भारत में अगर निर्माण होगा तो भारत की जो टाटा एयरलाइंस है वो पहले से एयरबस के साथ मिलकर एयरक्राफ्ट बना रही है। वो है एयरबस का C2395। ये दोस्तों 8 से 9 टन का ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। ये टाटा और एयरबस मिलकर पहले से ही भारत में निर्माण कर रही है। 40 एयरक्राफ्ट भारत में निर्माण किए जाएंगे और 16 एयरबस डायरेक्ट वहाँ भेजेगी। तो दोस्तों ये 500 एयरक्राफ्ट तो भारत के इंडिगो को मिलेंगे और 250 एयरक्राफ्ट एयरबस से जो भी भारत में आएंगे। तो एयरबस को लगभग दोस्तों 1000 विमान भारत में को देने हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है कि वो कंपनी को भारत में ही ट्रांसफ़र कर देंगे और ये सारे एयरक्राफ्ट को भारत में निर्माण किया जाएगा, जिससे भारत में भी जॉब डेवलप होगी। और दोस्तों बोइंग भी अपना अधिक से अधिक सामान और अपनी पूरी कंपनी को भारत में लेके आ रहे हैं। और एयरबस और फ्रांस का कहना है कि हमारे जो कर्मचारी हैं, जो हमारे एविएशन क्षेत्र में, जो फ्रांस के एयरबस में जो कर्मचारी है भारत में, उनकी संख्या को चौगुना करने वाले हैं। जो दोस्तों लॉकहीड मार्टिन है वो भी भारत में उसके कर्मचारी काम करते हैं, उसकी संख्या भी चौगुना होने वाली है। और बोइंग है उसके भी दोस्तों ऑफिस भारत में है और यहाँ पर भी बोइंग के कर्मचारी काम करते हैं, उनको भी बढ़ाने वाले हैं। जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन F414 आ रहे हैं, तो वहाँ के कर्मचारी भी भारत में आएंगे। और जनरल इलेक्ट्रिक का ऑफिस बेंगलोर में खुल चुका है, तो वहाँ के कर्मचारी भी आएंगे, तो भारत में जॉब डेवलप होगी। जनरल एटॉमिक
MQ-9 प्रीडेटर ड्रोन भारत में बनेंगे टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ, उसके कंपोनेंट भी भारत में बनेंगे, तो भारत में और भी जॉब डेवलप होगी। तो बहुत सारी कंपनियां जो क्रिटिकल टेक्नोलॉजी की हैं वो भारत में आ रही हैं दोस्तों। भारत में सेमीकंडक्टर आने वाला है, भारत में क्वांटम कंप्यूटर आ रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात हो चुकी है, टेस्ला के CEO से बात हो चुकी है, एलन मस्क से। टेस्ला भारत में बनने वाली है दोस्तों। ये भारत के लिए बड़ी गर्व की बात है। और भारत जो एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया है, इससे क्या फर्क पड़ेगा? इससे दोस्तों पूरी दुनिया की भारत की ताकत का एहसास होगा। इससे पता चलेगा कि भारत की कंपनियों के पास कितना पैसा है, भारत कितना समृद्ध है, भारत कितना मजबूत है। इसको देखते हुए प्राइवेट कंपनियां विदेशों की भारत में आएगी और बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करेगी। पाकिस्तान जैसे भिखारी कंट्री से अब भारत की तुलना करना ही भारत की बेइज्जती करना है। इसलिए दोस्तों भारत को अब चाइना से आगे निकलना है, उसके लिए भारत तैयारी कर रहा है। आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करके हमारा मनोबल बढ़ाएं। वीडियो लंबा जरूर हो गया पर दोस्तों देखना ना भूलें। जय हिंद।